Hello, my dear learners. Continue with the same chapter of statistics in the C class also. And yes, you all know the name of the chapter, sampling methods. And in the C class students, I'll start with the practical part of the chapter. Now, over here, it says that we need to draw a random sample of 10 students without replacement. Without replacement, hame karna hai. Random sample 10 students ka karna hai from a population of 70 students. Population है हमारा 70 students का standard 10th for particular school for testing the IQ level. Now, we shall first assign the numbers 1 to 70 to the students of standard 10th of the school year. सबसे पहले हमें numbers assign करने होंगे 1 to 70 जो हम लोगों ने theory part में किया था. 1 to 70 हमें numbers assign यहाँ पे करने होंगे. Now, the size of this population is denoted by capital N, you all know is 70, a two-digit number. Yes, 70 two-digit number hai, ek 7 aur dusra 0. Hence, we consider only first two digits of the random numbers. Yes, over here we will be considering the first two numbers. Dekh ke malum, dekh ke pata hi chal jata hai, do hi number wala hai. Table jo aapke saamne hai. Now, we can select any row or column of any page of random number table booklet, but we shall use part of the table. Now, over here, hum नो डाउट जो हम लोगों ने थ्योरी पार्ट में किया था कि हम वो जो बुक होगी उसका कोई भी पेज हम खोलेंगे और कोई भी रो एंड कॉलम वी विल बी सिलेक्टिंग. नाउ ओवर हियर वो बुक का एक पर्टिकुलर पार्ट आप लोगों को दिया हुआ है सो दैट द थिंग्स बिकम क्लियर इन योर माइंड. नाउ सपोज वी बिगिन विद द रैंडम नंबर्स फ्रॉम थर्ड रो एंड देन द कंसेक्यूटिव रोज फॉर सिलेक्टिंग द रैंडम सैम्पल. नाउ सपोज थर्ड रो जैसे हमारे को यहाँ पे दिया हुआ है तो थर्ड रो से स्टार्ट किया हुआ है. द रैंडम नंबर्स विद फर्स्ट टू डिजिट्स ऑफ ईच रो आर लिस्टेड. नाउ दिस इज ऑलरेडी गिवन टू यू पीपल. नाउ सिंस द साइज ऑफ पॉपुलेशन इज 70 ऑलरेडी गिवन इन द क्वेश्चन वी शैल इग्नोर द रैंडम नंबर्स विच आर ग्रेटर देन 70. दो चीज़ें यहाँ पे हमें कंसिडरेशन में लेनी है. एक तो जो 70 से बड़े नंबर्स हैं उन्हें हमें कंसिडरेशन में नहीं लेना है. दूसरा As the sample has to be selected without replacement, this is a condition given in the question itself. Without replacement, we shall also ignore the numbers which are repeated more than once. Yes, repetition yahan pe allowed nahi hoga. Considering this, we are left with the following numbers. Now, main thoda sa aapko ye table samjhaungi. Which is pehle we start with the 99 jo hai wo 70 se bada hai, to wo consider nahi hoga. Danus 34 70 से छोटा है वो कंसीडर करेंगे. 25 यस वो भी 70 से छोटा है वो कंसीडर होगा. 33 यस 33 भी कंसीडरेशन में लिया जाएगा. अब इस तरह से 42 विल बी कंसीडर. 98 नहीं होगा. 56 होगा. 78 अगेन नहीं होगा. 27 विल बी कंसीडर्ड. 15 विल बी कंसीडर्ड. 49 कंसीडर होगा. 7 भी कंसीडर होगा. देन इट इज 81 इट वोंट बी कंसीडर्ड. 31 विल बी कंसीडर्ड. 58 इट विल बी कंसीडर्ड. 88 विल नॉट बी कंसीडर्ड. देन इट इज 19 यस इट विल बी कंसीडर्ड. 22 भी कंसीडर्ड होगा. अब यहाँ पे 42 जो है नो डाउट वो 70 से छोटा है पर वो रिपीट हो चुका है. यस इफ यू सी वो रिपीट हुआ है ऑलरेडी. सो एज इट इज रिपीटेड वी वोंट टेक इन टू कंसिडरेशन. यस जो हमारी कंडीशंस हैं वो हमें सेटिस्फाई करनी होंगी. इन द सेम वे यू विल बी मेकिंग द रेस्ट ऑफ द टेबल. सिलेक्शन उस हिसाब से करेंगे. सो यू विल बी लेफ्ट विथ ऑल दीज नंबर्स. नाउ एज वी रिक्वायर अ रैंडम सैम्पल ऑफ साइज 10. यस साइज 10 का चाहिए. वी शैल सिलेक्ट द फर्स्ट 10 रैंडम नंबर्स. हम पहले 10 रैंडम नंबर्स को सिलेक्ट करेंगे. द सिलेक्टेड रैंडम नंबर्स आर यस इट इज 34 25 33 42 56 27 15 49 7 बोलो And the last one is 31. Thus, the students with above numbers are selected. Yes. Students jinka ye number hoga, wo select kiye jayenge. So, over here, we have 10 students randomly selected from the school for testing their IQ level. But over here, students note, ek ye important note hai. As the selection of random numbers is from random number tables can be from
any row or a column, so random numbers obtained can be different from different for different persons. कोई भी row and column में से है तो different different लोगों का different different answer भी यहाँ पे हो सकता है. Now let us move on to the second one, which says that we need to draw a random sample of 7 income tax files without replacement from a population of 5,000 income tax files for security. Now this is the question part, students. ये जो है ये question part है आपका. Answer part is on my next slide. Now over here मुझे कभी-कभी switch over करना होगा to this slide in order to explain it to you people. Now over here हमें बोला गया है without replacement पहला condition sample size मुझे 7 का चाहिए from a population of 5,000 income tax files. Now जैसे हम लोगों ने पिछले में किया था same यहाँ पे भी है that we shall first assign the numbers 1 to 5,000 to 5,000 income tax files. हम पहले numbers assign करेंगे. Now the size of the of this population is n equals to 5,000. 5,000 जो है वो 4 digit number है. We all know. Hence we shall consider 3 digits of a column and the first digit of the next column. अब अगर हम अपना question part अगर हम देखें तो ये है. अगर आप देखेंगे एग्जाम्पल मैं ये वाला लेती हूँ या कोई भी सपोज इफ आई टेक दिस वन तो इट इज 4 to 8. 4 to 8 जो है वो 3 डिजिटेड नंबर है. अब मेरे क्वेश्चन के हिसाब से मुझे 4 डिजिटेड चाहिए तो उसके लिए मैं जो नेक्स्ट मेरा है जिसे 2 नंबर वाला जो है ऊपर हाईलाइटेड है उसका हम सपोज करो फर्स्ट नंबर कंसिडरेशन में लेते हैं. सो इट विल बी 4, 2, 8 and 9. इन द सेम वे यहाँ पे पूरा आप लोगों को इसी तरह से बताया गया है. इफ़ यू सी तो यहाँ पे 0, 5, 3, 2 इस तरह से ये जाएगा. सो इट इज़ यस लाइक दिस ये पूरा बना हुआ है. मैंने आपको एक का एग्जाम्पल दिया था यहाँ पे कंप्लीट अच्छे से बना हुआ है. सो वी कैन सिलेक्ट एनी रो और एनी कॉलम ऑफ एनी पेज ऑफ रैंडम नंबर टेबल बुकलेट. यस बट यहाँ पे अगेन सेम पार्ट ऑफ दैट बुकलेट आप लोगों को दिया हुआ है. एक टेबल दिया हुआ है बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए. सपोज वी बिगिन विद द रैंडम नंबर्स फ्रॉम द फर्स्ट रो एंड देन द कंसेक्यूटिव रोज फॉर सिलेक्टिंग द रैंडम सैम्पल. यस ये मैंने आपको ऑलरेडी समझाया है. इस तरह से लिया जाएगा जो नेक्स्ट हमारा रो है उसका पहला डिजिट कंसिडरेशन में लिया गया. सिंस यस जो सेम रूल हमारा जाता है जो पिछले वाले में था यहाँ पे भी वही है. द साइज ऑफ द पॉपुलेशन इज 5,000. वी शैल इग्नोर अ रैंडम नंबर्स विच आर ग्रेटर देन 5,000. यस वो हम इग्नोर करेंगे. एज द सैम्पल हैज टू बी सिलेक्टेड विदाउट रिप्लेसमेंट वी शैल ऑल्सो इग्नोर रैंडम नंबर्स विच आर रिपीटेड मोर देन वन. सेम कंडीशन है. द पॉपुलेशन साइज एन कैपिटल वाला 5,000 है विच हैज 4 डिजिट्स बट द रैंडम नंबर्स गिवन इन द अबाउट टेबल इज 3 डिजिटेड नंबर्स. सो एज शोन इन द अबाउट टेबल वी शैल इग्नोर वी शैल join. yes यहाँ पे हम लोगों ने join किया है the 3 digits of the first column and the first digit of the second column. yes यहाँ पे ये हमने consideration में लिया है. now so as shown in the above table we shall join the 3 digits. yes as we require the random sample of size 7 we shall select the first 7 रैंडम नंबर्स जैसे पहले किया था. सो नाउ इफ वी सिलेक्ट इट विल बी पहला वाला 0, 5, 3, 2, 6, 6, 7, 4 विल बी इग्नोर्ड. 5,000 से बड़ा है. 9, 9, 2, 3, 4 विल ऑल्सो बी इग्नोर्ड क्योंकि वो बड़ा है. देन इट इज 4, 2, 8, 9 इट विल बी सिलेक्टेड 5,000 से छोटा. 2, 7, 8, 1 सिलेक्ट होगा. 8, 1, 9, 3 नहीं होगा. 1952 will be selected. Then next 3903 will be selected. 4205 will also be selected. 6644 will not be selected. 1710 will be selected. So in this way the selection will be done. Yes students एक चीज अगेन फिर से मैं आप लोगों को एक बार बता दूं. यहाँ पे हम लोगों ने
फर्स्ट थ्री नंबर्स फर्स्ट कॉलम लिए हैं और दूसरे वाले के हमने एक ही लिया है क्योंकि हमें फोर डिजिटेड नंबर बनाना था. डेस जैसे हम लोगों ने पिछले वाले में किया था सेम ही है. नाउ लेट मी मूव ऑन टू द नेक्स्ट सम. नाउ देख के मालूम चल जाता है जो रेड है दैट इज ऑब्वियसली द क्वेश्चन पार्ट, द रेस्ट इज द आंसर पार्ट. नाउ फ्रॉम अ पॉपुलेशन ऑफ 40 यूनिट्स ड्रॉ अ रैंडम सैंपल ऑफ 5 यूनिट्स विथ रिप्लेसमेंट एंड विदाउट रिप्लेसमेंट. दोनों कंडीशन दी हुई हैं आपको. नाउ द नंबर दैट आर टू बी यूज आर गिवन टू यू पीपल. नाउ देर आर 40 यूनिट्स इन द पॉपुलेशन. यस हैंस द नंबर्स ग्रेटर देन 40 शुड नॉट बी टेकन इन द सैम्पल. यस वो भी हम सब जानते हैं. सो द फॉलोइंग रैंडम नंबर्स विल कंस्टिट्यूट द सैम्पल. जो 40 से कम है वो यहाँ पे मैंने लिख लिए हैं. नाउ सैम्पल विथ रिप्लेसमेंट. विथ रिप्लेसमेंट वी स्टार्ट. तो हमें कितने सिलेक्ट करने हैं यहाँ पे? 5 सिलेक्ट करने हैं हम लोगों को. सो 12, 8, 7, 11 एंड 12. नाउ ओवर हियर इट इज विथ रिप्लेसमेंट. तो उसका सो दैट इज व्हाई 12 कैन बी रिपीटेड. सेम चीज यहाँ पे दी हुई है. एज द सैम्पल हैज टू बी सिलेक्टेड विथ रिप्लेसमेंट वी शैल नॉट इग्नोर द रैंडम नंबर्स विच आर रिपीटेड मोर देन वंस अगेन. ये भी चीज मैंने थ्योरी पार्ट में कराई थी विथ रिप्लेसमेंट एंड विदाउट रिप्लेसमेंट समझाने के टाइम पे आप लोगों को. यहाँ पे हम इग्नोर नहीं करेंगे. वी कैन रिपीटेड. नाउ विदाउट रिप्लेसमेंट में यस विदाउट रिप्लेसमेंट में हम लोग रिपीटेशन नहीं लेंगे. सो ओवर हेयर इट विल बी 12, 8, 7, 11. 12 जैसे मैंने बोला नहीं आ सकता. सो द नेक्स्ट फिगर विल बी टेकन इन टू कंसिडरेशन दैट इज 21. एज द सैम्पल हैज टू बी सिलेक्टेड विदाउट रिप्लेसमेंट वी शैल इग्नोर द रैंडम नंबर्स विच आर रिपीटेड मोर देन वंस एज 12 कैन नॉट बी सिलेक्टेड अगेन. सो ऑब्वियसली बात है 12 हमने इधर दूसरी बार ऑर्डर में आया है. ऑर्डर में इन द सेंस हम लोगों ने इसे असेंडिंग डिसेंडिंग में नहीं सेट किया है बट जो क्वेश्चन के हिसाब से ऑर्डर में आया है हम लोगों ने यहाँ पे दूसरी बार उसको कंसिडरेशन में नहीं लिया है. सो विद द स्टूडेंट्स आई एम डन विद द चैप्टर ऑल्सो. योर होमवर्क इज जो भी सम्स मैंने अभी आप लोगों को कराए हैं उस तरह के सम्स जो आप लोगों को टेक्स्ट बुक में दिखते हैं वो सब आपको करने होंगे. एंड यस स्टूडेंट्स द चैप्टर वॉज वेरी इजी एंड सिंपल समझ में आ जाना चाहिए. सो यस थैंक यू.